हेलो गाइस, दिस इज राहुल एंड वेलकम टू माय चैनल। सो गाइस, आज हम पीसी बिल्ड करने वाले हैं जिसमें कि हम AMD Ryzen 7 यूज़ करेंगे 5700G। और ये जो पीसी बन रहा है ये वीडियो एडिटिंग और गेमिंग के लिए यूज़ होगा। तो हमारे पास है AMD Ryzen 7 5700G। तो इसमें हमारे पास जो रैम हम लगाने वाले हैं ये HyperX Fury की है 16 GB। एंड इसके अलावा जो SSD हम यूज़ करने वाले हैं वो है NVMe 500 GB WD की WD ब्लू NVMe 500 GB। ओके। इसके बाद हमारे पास जो पावर सप्लाई है वो है कूलर मास्टर की 750 W की। ये हम यूज़ करने वाले हैं। इसके अलावा हमारे पास मदरबोर्ड है वो है आसूस का जो मदरबोर्ड है हमारे पास B550M के। तो ये इसके साथ कंपेटिबल है प्रोसेसर के साथ। इसके अलावा आपको यहाँ पे दिख रहा होगा हम जो कैबिनेट यूज़ करने वाले हैं वो है गेमडियास का। इसमें 3 फैन आगे हैं और 1 फैन पीछे है। तो गाइस, इसको हम बिल्ड करने के बाद आपको बताएंगे कि इसमें 4K एडिटिंग हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। सो गाइस, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि यहाँ पे हमारे पास कोई ग्राफिक कार्ड नहीं है और कोई भी लिक्विड कूलर या बड़ा वाला कूलर नहीं है। तो ये ऐसा नहीं है कि हम लगा नहीं सकते, हम लगाएंगे, ज़रूर लगाएंगे ग्राफिक कार्ड और लिक्विड कूलर भी लगाएंगे। बट ये एक एक्सपेरिमेंट है, हम देखना चाहते हैं कि मतलब विदाउट ग्राफिक कार्ड और बिना लिक्विड कूलर के कि प्रोसेसर कैसा परफॉर्म करता है, इससे कैसी एडिटिंग हो पाती है और किस टाइप के हम गेम इसमें प्ले कर सकते हैं। सो गाइस, चलिए पीसी को बिल्ड करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में आपको बताइए कि कैसा ये परफॉर्म कर रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
सो गाइस, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन जरूर दबाना। तो वीडियो यहाँ पे बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए हम अभी यहाँ पे वीडियो कट करते हैं। अब मैं आपको डायरेक्ट पीसी बिल्ड करने के बाद आपको दिखाऊंगा हमारा कैबिनेट कैसा लगता है। तो ये देखिए, हमारा कैबिनेट बहुत ही बढ़िया लग रहा है, सिंपल है। तो गाइस, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।